अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं तहचीन मोर्ग। 3 लीटर पानी ले लें, उसमें डालें 6 टीस्पून नमक, 2 टेबलस्पून तेल डालें, आधा किलो दही फेंटें, 5 आइस क्यूब ले लें, इसमें डालें आधा टीस्पून ज़ाफ़रान और अब इसको रख दें साइड में कलर छूटने के लिए। पौना किलो बासमती चावल धोकर भिगोकर रखा था, ये इसमें ऐड करें। एक कप तेल गरम हो गया है, 4 मीडियम साइज्ड कटी हुई प्याज इसमें डालें। प्याज को सॉफ्ट होने तक फ्राई कर दिया है। अब इसमें 1 टेबलस्पून कुटा हुआ अदरक लहसुन डालें, फ्राई करें इसको लाल होने तक। अब डालें दही में, फेंटी हुई दही में 4 अंडे फोड़ें। अब इसको फेंट लें। ज़ाफ़रान भिगो कर रखा था, इसमें ऐड करके फेंट लें। आधा किलो बॉइल्ड और श्रेडेड चिकन इसमें ऐड करें प्याज में। साढ़े तीन टेबलस्पून बारबेरी इसमें ऐड करें। चिकन को अच्छे से फ्राई करें। 2 टेबलस्पून टोमेटो पेस्ट डालें। सब कुछ भून लें। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करें। नमक डालें टेस्ट के हिसाब से। अब सब कुछ मिक्स करें। आधा कप पानी डालें। अब ये बिल्कुल रेडी है, फ्लेम ऑफ करें। नमक डालें दही में। आधा पका हुआ चावल मैंने निकाल लिया है, 80% तक इसको बॉईल कर लिया था और फिर निथार दिया। चावलों में से आधा चावल मैंने निकाल लिया है। अब इस चावल में आप दही का मिक्सचर ऐड करें और चावल को अच्छे से मिक्स कर लें हल्के हाथ से। दो टेबलस्पून तेल डालें। तेल को अच्छे से स्प्रेड कर लें सब तरफ। अब ये दही वाला चावल इस पे डाल दें, पूरी तरह से स्प्रेड कर दें इसको। प्रेस कर करके स्प्रेड करना है। थोड़ा काला मिर्च पाउडर इस पे छिड़क दें। बचे हुए चावल इस पे डाल दें।
चिकन का मिक्सचर इस पे स्प्रेड कर दें। दबा दबा कर इसको स्प्रेड करें। अभी जो बचे हुए चावल इस पे डाल दें। दबा दबा कर इसको लेवल करें। दबा दबा कर ही इसको लेवल करना है, तभी ये अपसाइड डाउन होगा। अब इसको 30 मिनट तक सिम पर रखें। 30 मिनट बाद फ्लेम ऑफ करके इसको ठंडा करें 10 मिनट के लिए। 10 मिनट बाद इसको खोल लें। थाली में इसको पलट दें। तहचीन मुर्ग तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो पैसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।